मम्मी आपके पास ऐसी 2 ड्रेस थी ना, चलो मैं रिंकी को बुला कर लाता हूँ। चल रे रिंकी आजा। तू भी मेरी जैसी ये नई ड्रेस ले ले, मम्मी के पास पहन ले जा ये नई वाली ड्रेस। मम्मी ओ मम्मी, इस बेचारी रिंकी को भी ये ड्रेस पहना दो ना। अरे देखो कितनी सुंदर लग रही है। दोस्तों एक लाइक कर दो ना। रिंकी चल मैं तो जा रहा हूँ खेलने। अरे भैया रुको तो, मैं भी आ रही हूँ।